You got it? Everybody got to understand what time capsule was या is और वो हमें कैसे बनाना है. तो सबसे पहले जो है हम start करेंगे driving questions से. Okay, you have to do only 5, but I will try to do with you most of them. So you can figure out which one you want to choose. Okay? तो सबसे पहला जो question है, can you all see in the screen? Let me other students. अभी हम अब्दुल रहमान हमारे पास आ गए. कौन कौन है हमारे पास, कौन कौन है यहाँ पर? आज 7 क्यों है, कल तो 9, there were 9 students yesterday. Okay, what do I know about COVID-19 pandemic? The first question is this one. So can anybody explain me? If you know the answers, if you know it from your side. Usman, can you unmute your mobile? Yeah, mic I mean. And Vania also, the kids who I have muted their mobile mic, please unmute yourself so we can talk. Okay, Muhammad Ahmed, Usman. Okay, beta. So what we are doing is we are learning about COVID-19. Okay, abhi to hum driving questions karenge. Yes, beta. So write the answer. Yeah, we will find. Beta, I will write most of the time. I will write all the answers, and then you will choose when you want to do it in your project. Okay. आप चूज करेंगे कि आपने 5 करने हैं, इनमें से कौन से 5 करने हैं. सो आई विल नॉट टेक लॉट्स ऑफ टाइम, मैं डायरेक्ट लिखना शुरू कर देती हूँ. ड्राइविंग क्वेश्चन, सॉरी बेटा आप अभी मत लिखें. ओके, मैं आपको ये वाली बॉक्स, इफ यू वांट टू राइट नोटबुक में लिखें बेटा, आपकी मर्जी है. अगर आप अभी लिखना चाहते हैं हमारा बहुत सारा टाइम जाएगा. आई एम राइटिंग फॉर यू, आई विल सेंड यू दिस वर्कशीट सून आफ्टर आई फिनिश द क्लास. ओके, आप उसको देख के फिर आप अपने प्रोजेक्ट में उतार लीजिएगा. ओके, गॉट इट? अभी अदरवाइज मुझे सबका वेट करना पड़ेगा कि हर बच्चा कम्प्लीट कर ले. आप थोड़ा बस मुझे मेरे साथ कोऑपरेट करें, डिस्कस, ट्राई टू आंसर मी. ओके, ओरली आप मुझे आंसर करने की कोशिश करें ताकि हम मिक्स्ड एक दूसरे को, एक दूसरे की जो कहते हैं ना कि एक दूसरे के आंसर देख के यहाँ पर लिख सकते हैं. ठीक है, अब आई शुड नो योर थॉट्स आल्सो. व्हाट डू आई नो अबाउट COVID-19 पैंडेमिक, क्वेश्चन, ड्राइविंग क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन है. सो व्हाट ऑल ऑफ यू नो, कैन एनीबॉडी रिकॉल विद मी, बताएं क्या है पैंडेमिक, COVID-19 का पैंडेमिक क्या था, क्या सुना आपने इन पूरे फरवरी दिसंबर से लेकर, एंड इन बहरीन इट केम इन फरवरी, जनवरी फरवरी. तो तब से ही आपके सारे स्कूल वगैरह बंद है. आप लोग को क्या मालूम है इसके मुताबिक? टीचर, ये COVID-19 इज वेरी डेंजरस. बट व्हाट इट इज एक्चुअली, वायरस. इट इज COVID-19 is a very dangerous, okay, virus which started spreading from the China. City of Wuhan, WHA, Wuhan, in Abdullah Harris is there, welcome, in China, no, Wuhan of China, since December 2019, sooner it spread all
over the world. Okay, this virus made the life on earth more difficult, and it created a वालेकुम अस्सलाम बेटा, हम लोग ड्राइविंग क्वेश्चन कर रहे हैं इसके इंग्लिश के पीबीएल के. ओके, यू हैव टू जस्ट वॉच देम. ओके, COVID-19 इज अ डेंजरस वायरस विच स्टार्टेड स्प्रेडिंग फ्रॉम द सिटी ऑफ वुहान ऑफ चाइना सिंस डिसम्बर 2019. Sooner it spread all over the world. The virus made the life on earth more difficult and it created pandemic between people and resources. Okay? Got it? This is the answer for question number 1. Okay, kids, this is question number 1. Let us go for the question. You have to not write now, just you have to do it. Okay? Okay, next question is some recent information that I can share about what is happening in pandemic. हमने जो कुछ न्यूज में देखा, जो कुछ आप इस दिन देख रहे हैं, जो कुछ भी आपने अपने बड़ों से सुना है, आपने उसको 2 लाइंस में यहाँ लिखना है. ओके, सम रीसेंट इंफॉर्मेशन दैट आई कैन शेयर अबाउट व्हाट इज हैपनिंग विद पैंडेमिक. दिस पैंडेमिक हैव क्रिएटेड hope in everyone's life. Many people got sick and admitted in hospital. Okay, many died of this pandemic. Many around us could not travel any more and lost their jobs. Also, it affected. Human behavior. Okay. Got it, Gita? Yes. This pandemic have created. अभी उन्होंने पूछा है कि आप recent पता चला है. तो जब से हम pandemic के बारे में सुन रहे हैं, COVID-19 के बारे में सुन रहे हैं, तब से हमें यही मालूम है कि ये hope, यानी कि इसने एक अफरा तफरी पैदा की हुई है. This pandemic created hopes in everyone's life. Many people got sick and admitted in hospitals. Many died of this pandemic. Many around us could not travel anymore and lost their jobs. Also, it affected human behavior. Okay, got it? Yes. Okay, beta. Chalo, ye do ho gaye hain hamare driving questions. My school before pandemic. I want one of you to answer me. How was Urdu mein bata de, hum English mein likhenge. Aap English mein bata de, main English mein likh dungi. Please. Yes, kid. Who is going to answer me? Harit, Vania, anybody, any of you, please. Or all of you together can tell me. My school before pandemic. Please. My school before the pandemic was we studied in the class, we had fun, we had different classes, we wrote our work. Good lines. Anybody else want to add in these lines?
No? Shall I write? My school before this pandemic was lively. Yani zinda lively. Lively jise kehte hain ki matlab khushhal tha. Khush tha. I used to be punctual and see my fellows every day. I met my teachers and friends on daily basis. I was an active student too. Okay? We had fun. Teacher? Yes, beta. I cannot hear you. Beta, I'm talking it very well. आपकी आवाज तो मुझे आ रही है. Why you cannot hear me? Check your speakers, please. Everybody can hear me? Yes. Everybody can hear me. Suleiman, please check your mics and speakers. I was an active student too. We had fun in learning and playing together. Okay. So this was how your school was before pandemic. How do I feel about e-learning? Ye aapko sara samajh aa gaya? Got it? Yes. Anything important to ask over here? No. I don't think so. Okay. How do I feel about e-learning? E-learning means electronic learning, jo ki hum jise online learning bhi kehte hain. Okay, what are your thoughts about e-learning? Jo ab hum ye interaction kar rahe hain, jo aapke school ne Google Classroom aapko provide karke diya hai. What are your thoughts about it? Vania and Hajra, I want your views about this, please. Yes, miss, how do I feel about e-learning? Yes. Miss, wait a minute. You have already written it? Miss, I'm thinking. Okay. Try. Vania, you also, I want one point from you as well. Miss, I can tell. Can you solve question number 2? Nada, you have to not write. अभी आपने नहीं लिखना, मैं ये वर्कशीट आपको भेज दूंगी. ओके, फिर आप आराम से बैठ के अपने प्रोजेक्ट में लिखिएगा. I want to tell you the point. Yes, please. It's very information. Informative. Also another source of learning. Okay. E-learning is an innovative way of learning. It also gives us more information about IT technology. Okay, I'm just adding technology. It's helpful and informative. Okay, any other point? It's helpful and informative. Any other point, kids? कुछ और पॉइंट्स हैं आपके माइंड में? वी कैन एक्सप्लोर न्यूज एंड न्यूज तो नहीं है. वी कैन एक्सप्लोर रिसोर्सेस ऑनलाइन. ओके, एंड बी मोर एक्टिव. ओके, चलो. E-learning is an innovative way of learning. It also gives us more information about IT technology. IT ka matlab hai information technology. Okay,
जितना भी आप गूगल करते हैं, यूट्यूब में कुछ सर्च करते हैं, जो भी आप टाइप कर रहे हैं, अपने पीपीटीज बना रहे हैं, ये सारा कुछ आईटी में आता है. सुलेमान प्लीज यू डोंट टच योर कीपैड ड्यूरिंग दिस, अदरवाइज इस पर सारी लाइंस लग जाएंगी. दिस लेसन इज गेटिंग रिकॉर्डेड, प्लीज बी केयरफुल किड्स. ओके, तो वी कैन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मेकिंग प्रेजेंटेशन, मेकिंग डॉक्यूमेंट एंड ऑल. तो ये सब कुछ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आता है. इट्स हेल्पफुल एंड इंफॉर्मेटिव. वी कैन एक्सप्लोर रिसोर्सेज ऑनलाइन एंड बी मोर एक्टिव. ओके, फुल स्टॉप. सो दिस वॉज आंसर नंबर 4. ओके, इट्स डन. नाउ व्हाट डू आई मिस अबाउट माय स्कूल? ऑब्वियसली अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सुलेमान एंड उस्मान, बेटा सुलेमान को आंसर करने दे, फिर मैं आपसे भी पूछती हूँ. अभी हमारे पास 2-3 क्वेश्चन और हैं. सुलेमान बेटा, वेयर आर यू? यस टीचर. यस बेटा, आप ये मुझे बताएं, व्हाट डू यू मिस अबाउट योर स्कूल? वन मिनट टीचर. यस बेटा, आप मुझे जल्दी जल्दी बताएंगे तो हम वो पॉइंट ऐड करेंगे. व्हाट डू आई मिस अबाउट माई स्कूल? Obviously, आप स्कूल जाते थे तो आप क्या ऐसा करते थे? प्लेग्राउंड. यू मिस प्लेग्राउंड. ओके, आई विल ऐड योर दिस पॉइंट इंशाल्लाह. बाकी बच्चों के भी पॉइंट लेंगे. ओके, उस्मान. थैंक यू टीचर. वेलकम. आई मिस माय फ्रेंड्स. पहले तो आप फ्रेंड्स को मिस करेंगे. एंड टीचर्स. माय क्लास, माय टीचर, our recess time and our play ground. I also miss the morning assembly. Okay, देखिए ये सारा कुछ होता था ना क्लास में. I miss the chick chat between fellows and scolding of our teacher. मैं अपने क्लास फेलोज के साथ जो गप्पे मारता था पीरियड के दौरान, वो और अपनी क्लास टीचर की डांट को मिस कर रहा हूँ. ठीक है, ये सारे वो पॉइंट्स हैं जो एक्चुअली स्कूल में होते हैं और आप लोग करते हैं टीचर्स को तंग. That's why you are missing them. क्योंकि अब तो आपको डांटने के लिए सिर्फ मामा या बाबा ही है ना. टीचर्स तो कुछ नहीं कहती हैं आपको, तो आप सबसे ज्यादा ये मिस कर रहे हो. Is anybody joining me again? नहीं. Okay, so we got to do this already. अभी next है हमारे पास. How am I connected with others? ओके, गॉट इट. आप दूसरों से अब कैसे कनेक्टेड हैं? बहुत इजी आंसर है इसका. बताएं अशल, व्हाट कैन बी द आंसर? आप एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं? वी आर ऑल कनेक्टेड थ्रू द जूम ऑनलाइन ई-लर्निंग क्लासेस. वेरी गुड. वी आर कनेक्टेड टू सिर्फ स्कूल से नहीं, आप तो फैमिली से भी कनेक्टेड है, तो वो भी आप थ्रू इंटरनेट ही है ना. वी आर कनेक्टेड थ्रू ई लर्निंग, व्हाट्सएप एंड वीडियो कॉलिंग. ओके, हमने फैक्ट लिखना है ना सारा जो एक्चुअल फैक्ट है. वी आर कनेक्टेड, we are connected to या with, okay, with each other through e-learning method. Okay, WhatsApp and video calling. It is not safe to meet up.
ओके गॉट इट नॉट सेफ टू मीट अप हियर ठीक है ना हम लोग मतलब सेफ नहीं है एक दूसरे को मिलना ओके दिस आंसर इज डन आप अपने आंसर चेंजेस तो सबसे पहले तो आप बताएं आपने अपने नेबरहुड में सबसे ज्यादा क्या चेंज देखा है कि लोग बाहर नहीं निकल रहे ज्यादा यस दिस इज एक्चुअली द एक्यूरेट एंड बेस्ट आंसर तो और क्या क्या चेंजेस है डिस्टेंस बनाना ज्यादा इम्पोर्टेंट हो गया And or they are to wear mask. And face masks are compulsory. Very good. Okay. Mask. Okay. They are asked to wear mask. And maintain social. मुझे गुड या बैड दो चेंजेस बताएं एक गुड चेंज बताएं वैसे गुड तो इतना कोई भी नहीं है ज्यादातर तो बैड चेंजेस ही आए हैं लाइफ में बट एटलीस्ट इस टफ टाइम में भी कुछ तो अच्छा हुआ होगा आपके लिए तो एक मुझे गुड बता दें एक बैड बता दें Miss, can I tell? Yes, better tell. Good. Okay. We can learn something new in our free time. We learn. Okay. We learned many new things while sitting at home. Okay. While sitting at home and spending. Time with the family, okay? एक तो ये good thing हो गई अब मुझे कोई bad thing बताएं bad thing Vania or Hajra anybody sometimes they forget their mask in the home नहीं ये तो मिस्टेक हो गई ना बैड थिंग यानी बाहर जो आप नहीं कर सकते या जो पहले जैसा नहीं है आपकी लाइफ में इसकी पैंडेमिक की वजह से व्हाट कैन आई टेल सॉरी कैन आई टेल या प्लीज एनीबॉडी वी आर नॉट अलाउड टू मीट अप विद आवर फ्रेंड्स यस यू द बैड थिंग इज अब हम लिखते हैं बैड चेंज ओके We are not allowed to meet up our friends openly. Okay? Got it? So, yes, these are all seven important points or driving questions. You can choose any five of them. Okay? अभी उन्होंने पूछा है यहाँ पर हाउ मच माय डे हैज चेंज ओके तो आई एम हाइलाइटिंग इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देती हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए ये कितना बड़ा करते नहीं नहीं ओके 24 एनफ ओके और हम इसको नहीं हम इसको रेड नहीं करते हम इसको ब्लैक ही रहने देते हैं एंड बस ये इससे ज्यादा चेंज हाउ मच माई डे हैज चेंज मॉर्निंग अब बताएं आपकी मॉर्निंग कैसे चेंज हुई है स्टडी
We are not waking up as early we were waking in the school time. Okay? सबसे पहले आप ग्रुप में भेजेंगे? बेटा ये मैं आपको भेजूंगी, आपने अभी नहीं लिखना, आपने सिर्फ मेरे साथ बैठ के ड्राइविंग क्वेश्चंस अंडरस्टैंड करने। अभी अगर ये क्लास खत्म भी होती है मैं रीजॉइन करूंगी ताकि मैं आपको पीबीएल भी समझा दूं, बिकॉज आई डोंट वांट टू टेक इट टू द नेक्स्ट डे, हमारे और सब्जेक्ट्स भी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पीबीएल तो आई वॉन्ट टू फिनिश इट टूडे, इंशाल्लाह आई विल ट्राई, इसके बाद मैं दूसरी क्लास ले लू पीबीएल के लिए, ठीक है, क्योंकि ये ड्राइविंग क्वेश्चन वाला पूरी शीट भी बहुत लंबी थी, वी हैव टू कंप्लीट इट। ओके, व्हाट इज द फर्स्ट चेंज इन द मॉर्निंग? वी डोंट हैव टू गेट रेडी फॉर द स्कूल गोइंग। ये डोंट टू नहीं कहना, ये तो आपकी मर्जी होगी कि आप नहीं करना चाहते, आप ये बताएं कि हुआ क्या, यानी आप ये कह सकते हैं कि वी आर नॉट गेटिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग और वी आर sleeping till late hours. Like, see, Rohan is still sleeping. So the bad thing which happens with him that he sleeps in the morning and I have to sit with you and after this I have to sit with him again. So mere liye to ye cheez bahut change aa gaya hai and even for many of the students this change is the first change. Ki aap subah 6 baje 5 baje uthte the bus ke liye uniform wagaira breakfast. Now you are not going to do. Sorry? 5 o'clock. Yes, बेटा, जिनको बस पे जाना होता था वो तो 5 बजे उठ रहे थे। We are not getting up as early as before. या फिर we are not getting up same like before. To get prepared for our school, okay? ठीक है, ये हो गया आपका morning change. आपका afternoon change क्या हो गया? Miss, we can do lunch with our family. Afternoon में जो change है, yes, we get time. Now we get time to sit and have lunch with our family. यही बोला ना आपने बेटा? जी मिस। Now we have or get time. My time is also running out. Now we have time to spend with our family during lunch. Okay? या आप ये देखें, या आप लिखें। We can join our family for lunch, okay? Together. ये आप लिख सकते हैं. Okay, evening time या bedtime? Evening time या bedtime क्या कर रहे हैं आप लोग? क्या चेंज आया है? We don't sleep as early as we usually do. नहीं, कुछ ऐसा लिखे, कुछ ऐसा लिखिए जिसमें लगे कि आप घर पे बंद हो गए, यू आर नॉट एबल टू गो आउटसाइड बिकॉज़ वी आर नॉट एबल टू प्ले आउटसाइड कांट गो स्विमिंग विजिट मॉल और वॉच अवर फेवरेट मूवीज ऑन। ओके, तो ये आपका एंड वी गेट बोर्ड एंड स्लीप अर्ली। आपको सारा नजर आ रहा है? ये मैं बड़ा करने की कोशिश करती हूँ, अगर ये बड़ा होता है ठीक है। ओके, अभी ये आप बात में लिखेंगे इंटरव्यू विद पेरेंट्स, अभी पेरेंट्स से बातचीत करते हैं। अमन, अमन, अमन सर, अमन, अमन, किधर ही है?
यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, यहाँ पर आप खुद गाइड कर सकते हैं अपने अपने मामा बाबा की या अपनी फैमिली की या कोई जो ऑनलाइन आप डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, आप डिस्कस कर सकते हैं। देयर इज नॉइज इन बिटवीन, काफी शोर आ रहा है। कैन यू म्यूट एवरीवन? But I don't want to mute because I want your participation. That's why I'm not muting. अच्छा, अभी आपने ये पिक्चर देख रहे हैं, ये जो तीन आ रही हैं, ठीक है, यहाँ पर आप इमेजेस ये देखें, आप फ्रॉम योर फाइल, आपके जो लैपटॉप में या मोबाइल में है, या आप इंटरनेट से कुछ फ्री पिक्चर्स ले सकते हैं जिसमें आपकी फैमिली की पिक्चर, इमोजीज कुछ भी है। ओके बेटा, समथिंग प्राउड ऑफ, आप पेरेंट्स से किसी ने पूछा है समथिंग यू आर प्राउड ऑफ, प्राउड ऑफ क्या लिखेंगे? अभी आपकी मम्मा फील कर सकती है, मम्मा या बाबा, ये निकालते हैं कि आप तो ऐसे गाल ना कुछ गाल ना कुछ और ऐसी गाल ना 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 बहुत अच्छा, ये बहुत अच्छा छाती हो जा, ये बहुत अच्छा है। ओके, नाउ आई हैव म्यूटेड एवरीवन बिकॉज देयर वाज लॉट्स ऑफ नॉइज इन बिटवीन। आई विल जस्ट राइट माय ओपिनियन एज अ मदर ओवर हियर। ओके, समथिंग यू आर प्राउड ऑफ, आई एम प्राउड ऑफ माय सन एज ही ट्राइज टू फाइंड हिज to do his assignments on his own. Okay, ये है आई एम प्राउड ऑफ, ये एज अ पेरेंट ये क्वेश्चन है, आप अपनी मम्मा से पूछ के यहाँ टाइप कर सकते हैं, यू कैन चेंज इट। ओके, यहाँ आप मम्मा की तस्वीर लगा दें या आप वैसे ही कोई फोटो लगा दें जिसमें फैमिली नजर आ रही है। थ्री थिंग्स यू आर ग्रेटफुल फॉर, I am grateful that I didn't get this virus. Number one हो गया, ठीक है। I am grateful that I can spend more time with my family. Very good. That's very good point. Movement beta. Okay, another is I am grateful that I got more time to spend with my family. ये आपके parents की तरफ से है बेटा, this is not from you, okay? They say, no, interviewing with my parents. You are asking your parents. So this is what your mother or your father is telling you. Even your mother and father will tell you same. Okay, ab, so wo, maybe your mother would say, nahi beta, school hi jaate to achha tha. Kya karne ke liye ghar pe rehte ho? Okay. And one more thing. One more thing. There are three things. Please tell me one more thing. Okay, I will write. Our kids learned how to use or we learned. Actually, our kids nahin. We. Kyunki family mein we hote hai na. We learned how to be patient, hygienic. Okay, hygienic and help others who might be in trouble. Okay, हमने तीन चीजें सीखी हैं कि पहली बात, I am grateful that I didn't get this virus. सबसे पहले तो यही है कि जिनको ये नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह वो यही बोलेंगे। The next one, I'm grateful that I got more time to spend with my family. आपके parents आपको उनके बारे में बोल रहे हैं। The third thing is we learned how to be patient. P-A-T-I-E-N-C-E. The spelling correction is P-I-E-N-C-E.
हाइजीनिक यानी क्लीन साफ रहना एंड हेल्प अदर हु माइट बी इन ट्रबल. ऑब्वियसली जिनके पास खाने पीने को जिनकी जॉब नहीं थी जिनको प्रॉब्लम्स हुए हैं आपके बाबा और मामा ने यकीनन उनकी हेल्प की होगी. ओके दिस इज व्हाट यू आर ग्रेटफुल. व्हाट आर यू लुकिंग फॉरवर्ड टू डू आफ्टर दिस. आई हैव अ क्वेश्चन. यस बेटा प्लीज. इन द पिक्चर्स यू कैन जस्ट पुट एनी ऑनलाइन पिक्चर. ये एनी का मतलब आपने बस फैमिली दिखानी है. ओके आप अपनी लगा सकते हैं. इफ यू डोंट वांट टू पुट योर फादर एंड मदर पिक्चर आप अपनी फर्स्ट में अपनी लगा दें बाकी आप फैमिली ऐसे ही कोई इंसर्ट कर दें. फैमिली लिखेंगे ना जब आप यहाँ इंसर्ट तो फैमिली की चली जाएगी. ओके अभी हमारे पास लास्ट मिनट है. आई विल फिनिश. व्हाट आर यू लुकिंग फॉरवर्ड टू डू आफ्टर दिस. आई विल मीट माय फ्रेंड्स. नो दिस इज फ्रॉम योर मदर. फैमिली इंटरव्यू है ये. पेरेंट्स का इंटरव्यू है तो आपके मदर ने बताना है. आप अपने पेरेंट्स से पूछो कि मम्मा अब हमारे स्कूल खुल जाएंगे या पैंडेमिक ओवर हो जाएगा तो आप क्या करेंगी. तो मामा बोलेगी बेटा मैं सिर्फ सोऊंगी सारा दिन किचन में नहीं होंगी. ओके ओके फॉर एग्जांपल व्हाट योर पेरेंट्स विल आंसर यू. वी विल गो फॉर एन पिकनिक. नीड टू री स्टार्ट आवर Life and make and do the same activities we used to do before. Can meet each other and take kids out. Okay. Use spelling is wrong. किसकी बेटा किसकी. Used. Okay, okay, बेटा वो यहाँ पर करेक्शन नहीं आ रहा इसलिए. Okay, used. तो बेटा ये आपका PBL के सारे ड्राइविंग क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं. ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में भेज दूंगी. ओके जस्ट आवर क्लास विल डिस्कनेक्ट. आई विल रीजॉइन विद यू विद द प्रोजेक्ट. ओके अब PBL हम चीजें आके करेंगे. गॉट इट. So don't leave the class, your seats. I'm